Hello students, I again welcome you. Today we will discuss applications of Ampere circuit law. Applications of Ampere's circuit law. Let us consider the case. The current is carried by a thick wire. Magnetic field due to a thick straight long current carrying wire. And current is uniformly distributed over its cross section. करंट क्या है आपके पास, इसके क्रॉस सेक्शन में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है. लेट वी अज्यूम दैट दिस इज द इनफाइनाइटली लॉन्ग, दिस इज लॉन्ग वायर एंड ओवर इस क्रॉस सेक्शन द करंट बाय इट इज आई. Let we assume that its radius is R. We are to calculate magnetic field due to it. Let us consider we are to calculate at the magnetic field at point P, which is at a distance R. There may be the two cases. P point may lie inside the wire, wire is thick, or P may lies outside the wire, meaning r, small r, the distance of point P may be greater than the radius of the wire, or distance of the point P may be less than the wire. Now we will calculate the magnetic field due to this. We will apply Ampere's circuit law. What is Ampere's circuit law? First of all, we consider circular path of radius R passing through P coaxial with wire and we apply Ampere's circuit law for that loop. B dot dl is equal to mu naught I entering. Entering I entering क्या है? I entering what is the current penetrating this loop. Now,
By symmetry, the magnetic field must be tangential to this loop, and dl vector must also be tangential to this loop. Therefore, this is B dl cos 0 is equal to mu naught I entering. The point P where we have assumed the dl vector is at a distance r, or aapka this circular loop is symmetric about the wire. Therefore, at every point the magnetic field should be same. The magnetic field must be same. Therefore, we take B outside the integration sign, or integration of dl is equal to mu naught I entering. Right. Now, this B into, this is the circular loop, or circular loop ka over the closed path, closed loop, the total length is 2 pi r. That is equal to mu naught I entering. So, yahan se hamare paas B is equal to mu naught I entering divided by 2 pi r. This is the general formula. This is the general formula. Now, we will discuss the two cases. Case 1. Case 1. P point lies outside wire. P point lies outside wire. Agar outside wire hai, to small r is greater than capital R. Small r is greater than capital R. In this case, the whole wire is inside the circular loop. Therefore, all the current is inside the circular loop. Therefore, I entering is equal to I. Or hamare paas B aa gaya, mu naught I upon 2 pi R. Means B is inversely proportional to R. Now, the case 2. Now, the case 2. What is case 2? P point lies inside wire. P point lies inside wire. If P point lies inside wire, R is lesser than R. Now, let we take P point is here. If P point is here, therefore the circular loop will be like this. Now, the circular loop is not carrying the whole current. Current aapka isse bahar se bhi ja raha hai. We have to calculate the current in this portion also. Portion also only. Keval isi portion ke andar se hame current calculate karna padega. So, what is I entering? I entering क्या हो गया, I total current है, उसको मैंने total area से divide कर दिया. I क्या है आपका, total current है, हमने उसको किससे divide कर दिया, total area किसके बराबर है, pi r square, और हमें कितने area में से चाहिए, pi small r square में से, तो pi से क्या cancel हो गया, pi cancel हो गया, तो हमारे पास क्या आ गया है, ये आ गया हमारे पास B is equal to mu naught I mu naught upon 2 pi r, or I r square upon capital R square. तो ये हमारे पास B solve होकर के आ गया mu naught I r divided by 2 pi r square. यहां पर आपके पास B directly proportional to R है, यानी अलग अलग आपके पास आ गया. अगर P point इनसाइड लाई करता है तो B इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू R, और अगर P पॉइंट आउटसाइड लाई करता है तो B इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू R, और P पॉइंट अगर इनसाइड लाई करता है तो आपके पास B इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू R. तो अगर हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करके चलें इसको, तो कैसे ग्राफिकली रिप्रेजेंट होकर के आएगा ये हमारे पास, हम डिस्कस करके चलते हैं. ये होगा आपके पास,
ये आपके पास आर, ये आपके पास मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइक दिस, और लेट वी टेक दिस इज रेडियस ऑफ वायर, देयरफॉर इट स्टेट्स दैट कि हमारा जब तक आर लेसर देन आर है तब तक तो है हमारा ये स्ट्रेट लाइन, राइट। और उसके बाद आपके पास इनवर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ, तो ये तो हो गया हमारे पास बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर, और ये हो गया हमारे पास बी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर, राइट। यू कैन, अब ये इस तरह से आ गया जैसे हमारे पास यूनिफॉर्मली चार्ज सॉलिड स्फीयर था, तो वहां से हमने, वहां भी कुछ ऐसा ही था, यहां भी कुछ ऐसा ही है, तो ये हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड आ गया ड्यू टू यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड करंट। नाउ इफ करंट इज नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड यूनिफॉर्मली, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू ए थिक स्ट्रेट लॉन्ग वायर कैरिंग लॉन्ग करंट कैरिंग वायर एंड करंट डेंसिटी जे इज इक्वल टू के आर, वेयर आर इज Distance from axis of wire. इस बार आपके पास current density is not uniform. Current density is क्या है? Radius के proportional है. That is not constant. और ये कब तक true है? R lesser than equal to R के लिए. और zero है R greater than R के लिए. वो सीधी सीधी बात है, करंट तो कहां से फ्लो करेगा? करंट तो बेटा वायर में से फ्लो करेगा, बाहर तो फ्लो करेगा नहीं, तो उसी तरह से हम डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। लेट अस टेक दिस पॉइंट P. This is the direction of B, और ये आपका DL vector है, this will also have the same direction DL. Now, हम calculate करके चलेंगे, उसी तरह से apply करते हैं, क्या apply करते हैं? हम apply करते हैं B dot DL is equal to किसके बराबर? B dot DL is equal to mu naught I entering. तो अगर हम इसको सॉल्व करके चलें उसी तरीके से, तो क्योंकि सर्कुलर पाथ है तो B into 2 pi R is equal to mu naught I entering, और B is equal to mu naught I entering divided by 2 pi R. अब प्रॉब्लम क्या है? व्हाट इज द करंट पासिंग थ्रू द सर्कुलर लूप? इस लूप के अंदर से करंट कितना है? करंट इज नॉट यूनिफॉर्म, तो हम एक काम करते हैं, हम एक स्मॉल एलिमेंट्री पोर्शन लेते हैं ऑफ रेडियस आर और डी आर, इस डी आर में से करंट को यूनिफॉर्म माना जा सकता है। कैलकुलेट करता हूं, आई इज इक्वल टू कब? पहले कैलकुलेट करता हूं आर केस वन, आर इज ग्रेटर देन कैपिटल आर, तो हमारे पास आई किसके बराबर है? इंटीग्रेशन ऑफ
JDA कहां से कहां तक? जीरो से लेकर के आर तक, क्योंकि सारा करंट इसी में है, पूरा रेडियस वायर का इसी के अंदर है, तो मुझे आई के लिए इंटीग्रेट करना पड़ेगा जीरो से लेकर के कैपिटल आर तक। अब हमारे पास जीरो से लेकर के कैपिटल आर, जे किसके बराबर? के आर। डीए किसके बराबर? अगर मैं इस स्ट्रिप को फाड़ करके सीधा कर दूं तो इसकी जो लेंथ आएगी वो 2 पाई आर और थिकनेस आएगी डी आर, तो क्या है हमारे पास? 2 पाई आर डी आर। तो हमारे पास ये क्या आ गया? ये आ गया हमारे पास 2 पाई के, और भाई आर स्क्वेयर है तो ये हो गया हमारे पास आर क्यूब अपॉन 3। कहां से कहां तक? जीरो से लेकर के आर तक। तो ये क्या आ गया मेरे पास? 2 पाई के आर क्यूब अपॉन 3। केस सेकंड, अगर मैं बात करके चलूं, केस सेकंड व्हेन आर इज लेसर देन आर, तो मुझे करंट के लिए आई को इंटीग्रेट करना पड़ेगा जीरो से लेकर के आर तक। क्यों भाई? अब तो भाई इतना ही करंट तो जा रहा है, अगर मुझे मैग्नेटिक फील्ड यहां पर कैलकुलेट करना है पी पॉइंट पर, तो मुझे इतना ही करंट चाहिए, इतना ही करंट चाहिए तो मुझे इंटीग्रेट करना पड़ेगा जीरो से लेकर के आर तक, कितना? जे डी ए। और अगर मैं सेम प्रोसेस रिपीट करके चलूं तो ये आ जाएगा हमारे पास, दैट विल बी इक्वल टू 2 पाई के स्मॉल आर क्यूब डिवाइडेड बाई 3। तो हमारे पास यहां पर आप पुट करके चलते हैं, 4 आर इज ग्रेटर देन इक्वल टू आर, बी किसके बराबर आ गया? म्यू नॉट अपॉन 2 पाई आर, और भाई आई एंटरिंग किसके बराबर है? आई एंटरिंग है 2 पाई के आर क्यूब अपॉन 3। तो हमारे पास क्या हो गया? 2 पाई से 2 पाई कैंसिल हो गया, बी इज इक्वल टू म्यू नॉट के आर क्यूब डिवाइडेड बाई 3 आर। ये हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू आ गई फॉर आर ग्रेटर देन कैपिटल आर, और फॉर आर लेस देन इक्वल टू कैपिटल आर बी विल बी इक्वल टू, दोबारा इसी में पुट करके चलते हैं, म्यू नॉट आई डिवाइडेड बाई 2 पाई आर, आई की जगह क्या है? आई की जगह है 2 पाई के आर क्यूब डिवाइडेड बाई 3। तो यहां से जब मैं इसको सॉल्व करके चलूं तो 2 पाई से 2 पाई कैंसिल हो गया, ये हो गया हमारे पास म्यू नॉट के आर स्क्वेयर अपॉन 3। दिस इज द फॉर्मूला। तो यहां पर तो आपके पास अभी भी बी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर है, पर यहां पर आपके पास बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वेयर हो गया। अगर मैं आर इज इक्वल टू आर इसमें पुट करके चलो तो भी आपके पास दोनों फॉर्मूले मैच कर जाएंगे आर इज इक्वल टू आर के लिए। तो दिस इज व्हेन करंट इज नॉट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड। आपके पास जे इज इक्वल टू के आर है, के आर स्क्वेयर है, तो यहां पर जे की जगह के आर स्क्वेयर पुट करके फिर इंटीग्रेशन कर दें तो इस तरह से आपके पास आ जाएगा। अगर मैं ग्राफ प्लॉट करूं, इफ आई प्लॉट द ग्राफ, अगर मैं ग्राफ प्लॉट करके चलूं तो क्या ग्राफ आया हमारे पास? दिस इज बी, दिस इज आर। तो ये पहले आपका इस तरह का पैराबोला और फिर आपके पास ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ये तो आपका बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वेयर है और ये आपका बी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर है आपके पास। लाइक दिस यू कैन कैलकुलेट मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू नॉन यूनिफॉर्म करंट कैरिंग कंडक्टर लाइक दिस। नाउ नेक्स्ट, we are continuing the applications of ampere circuit law.
मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू ए लॉन्ग सोलेनॉइड. मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू ए लॉन्ग सोलेनॉइड. हमने इससे पहले प्रीवियस लेक्चर में किसी में विद द हेल्प ऑफ बायोट सेवर्ट लॉ हमने मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट किया अलोंग द एक्सिस ऑफ अलोंग इट्स एक्सिस कैलकुलेट किया है सोलेनॉइड की वजह से. वो हमारे पास एक फार्मूला आया था और लॉन्ग सोलेनॉइड की वजह से इनसाइड दैट वो आपके पास क्या आया था म्यू नॉट एन आई वेयर एन इज द नंबर ऑफ टर्न्स पर यूनिट लेंथ. तो ये हमारे पास मान लेते हैं एक सोलेनॉइड है. दिस इज ए लॉन्ग सोलेनॉइड. द करंट कैरिंग बाय इट इज I. This will be the direction of magnetic field B according to the right hand thumb rule. हम इस solenoid को इस तरह से मान लेते हैं. यहां से करंट आपका अंदर जा रहा है, यहां से बाहर आ रहा है. ऐसे अब हमें इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करना है. व्हाट वी विल डू, हम यहां पर एक रेक्टेंगुलर पाथ मान करके चलेंगे. ए बी और भाई ये हमारे पास सी और ये हमारे पास डी. कितनी लेंथ का? एल लेंथ का. यहां पर हमारे पास क्या गिवन है? आई मान लेते हैं हमारे पास यहां पर करंट है. एन क्या है? नंबर ऑफ टर्न्स पर यूनिट लेंथ. एम्पियर से सर्किट लॉ में अप्लाई करना है. कंसीडर लूप एज शोन इन फिगर एंड अप्लाई एम्पियर्स सर्किट लॉ. What is Ampere's circuit law? Integration, line integral of magnetic field B dot dl is equal to किसके बराबर? Mu naught summation of I. B dot dl को हम चार टुकड़ों में तोड़ लेते हैं. ए से बी, बी डॉट डीएल प्लस बी से सी, बी डॉट डीएल प्लस सी से डी, बी डॉट डीएल प्लस डी से ए, बी डॉट डीएल इज इक्वल टू म्यू नॉट. समेशन ऑफ आई किसके बराबर? समेशन ऑफ आई किसके बराबर? अब यहां पर करंट यहां से भी आउटवर्ड आ रहा है, यहां से भी आउटवर्ड आ रहा है, यहां से भी आउटवर्ड आ रहा है. कितनी बार करंट आउटवर्ड आ रहा है? नंबर ऑफ टर्न्स पर यूनिट लेंथ कितनी है? एन. और इसकी लेंथ कितनी है? एल. तो कितनी बार ये कितनी टर्न्स इसके अंदर हो गई? इसके अंदर होगी एन इंटू एल. तो एक बार करंट कितना बार आ रहा है? आई. तो कितना हो गया हमारे पास ये
एन एल आई, चलो एक बार मैं कैपिटल एन लिख देता हूं। मान लेते हैं ये एन टाइम्स आउटवर्ड आ रहा है, एन टाइम्स आउटवर्ड आ रहा है, तो हमारे पास ये आ गया एन। अब आगे चलते हैं, ए टू बी मैग्नेटिक फील्ड भी अलोंग द एक्सिस है, ये अलोंग द एक्सिस है और ए टू बी भी अलोंग द एक्सिस है, तो ये आपके पास बी डी एल कॉस जीरो हो गया प्लस बी टू सी। अब मैग्नेटिक फील्ड अलोंग द एक्सिस और बी सी लाइन इसके परपेंडिकुलर हो गई, तो बी डी एल कॉस 90 प्लस सी से डी जो है हमारे पास ये सोलेनोइड के बाहर लाई करता है और सोलेनोइड के बिल्कुल नजदीक है, तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड आपका जीरो होता है, तो ये आपके पास जीरो इंटू डीएल लिख देता हूं मैं। मैग्नेटिक फील्ड आउटसाइड सोलेनोइड जीरो प्लस डी टू ए बी डी एल कॉस ऑफ 90 इज इक्वल टू म्यू नॉट एन आई। आगे चलते हैं, अब ये सोलेनोइड तो इनफाइनाइटली लॉन्ग है तो ए से लेकर बी तक मैग्नेटिक फील्ड बराबर होना चाहिए, तो बी बाहर निकाल लिया। इंटीग्रेशन ऑफ डीएल, ए से लेकर के बी तक की लेंथ कितनी मान रखी है एल, प्लस जीरो प्लस जीरो इज इक्वल टू म्यू नॉट। कैपिटल एन किसके बराबर है, नंबर ऑफ टर्न्स पर यूनिट लेंथ कितनी है स्मॉल एन और लेंथ कितनी है एल, तो ये हो गया एन एल आई। कितना हो गया एन एल आई, तो ये सॉल्व होकर के आ गया डी इज इक्वल टू म्यू नॉट एन आई। ये आपके पास मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट होकर के आ गया, किसके बराबर मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट होकर के आ गया बी इज इक्वल टू म्यू नॉट एन आई। नाउ वी विल कैलकुलेट मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू टोरॉइड। मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू ए टोरॉइड, अलोंग इट्स एक्सिस, टोरॉइड के अलोंग मैग्नेटिक फील्ड अलोंग इट्स एक्सिस। टोरॉइड होती क्या है, टोरॉइड हम एक सोलेनोइड को क्या कर देते हैं, उसको सर्कुलर शेप दे देते हैं, तो वो बन जाती है टोरॉइड। मान लेता हूं आपके पास ये इसको करंट आ रहे हैं, ये सोलेनोइड हमने गोल कर दी, एक जगह से करंट एंटर कर रहा है दूसरी जगह से करंट बाहर निकल रहा है। मान लेते हैं इस टोरॉइड का मीन रेडियस कैपिटल आर है, मान लेते हैं इस टोरॉइड का मीन रेडियस किसके बराबर है कैपिटल आर के बराबर है,
और आई करंट कैरी कर रहा है, इसकी वजह से हमें मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करना है। तो उसी तरह से हम डिस्कस करके चलते हैं। यहां से करंट मान लेते हैं हम बाहर निकल रहा है, क्रॉस तो आई अंदर को रिप्रेजेंट करते हैं, अंदर जा रहा है, क्रॉस डाल दिए, और यहां से करंट बाहर निकल रहा है। करंट जितनी बार अंदर जाएगा उतनी बार ही बाहर आएगा। और अब हम क्या करते हैं, हम ये वाला आर रेडियस का सर्कुलर जो है वो हम अज्यूम करते हैं, क्या चीज है हमारे पास, क्लोज्ड लूप है, जिसके लिए हम एम्पियर्स सर्किट लॉ अप्लाई करके चलेंगे। चलो इनर रेडियस आर वन मान लिया मैंने और आउटर रेडियस मान लिया मैंने आर टू के बराबर। अब हमारे पास क्या हुआ बेटा, हमारे पास हुआ बी डॉट डीएल ओवर द क्लोज्ड पाथ इज इक्वल टू म्यू नॉट समेशन ऑफ आई। Now, B dot dl undoubtedly आपके पास मैग्नेटिक फील्ड अलोंग द एक्सिस होगा और dl भी इधर है, तो यही तो B है हो गया और यही dl हो गया, तो आपके पास ये हो गया B dl cos 0 is equal to mu not summation I entering का केवल अंदर वाला। अब क्या हुआ, हमारे पास सर्कुलर पाथ है b इंटू टू पाई आर इज इक्वल टू म्यू नॉट समेशन ऑफ आई एंटरिंग डिवाइड, ये तो इतना ही आ गया, तो b इज इक्वल टू म्यू नॉट आई समेशन आई एंटरिंग डिवाइडेड बाई टू पाई आर। नाउ केस वन, when r is lesser than r1, r क्या है हमारा, lesser than किसके है, r1 के बराबर है, तो क्या हुआ भाई हमारे पास, r lesser than r1 हो गया, तो अब हमारे पास क्या हुआ, यहां पे होगा, अब इस रीजन में तो ना तो हमारे पास करंट अंदर आ रहा है ना करंट हमारे पास बाहर जा रहा है, तो करंट समेशन ऑफ आई एंटरिंग इज इक्वल टू जीरो, तो बी भी जीरो हो गया। केस टू, आर ग्रेटर देन आर टू, ग्रेटर देन आर टू यानी अब दोनों के बाहर, ये वाला अब इसमें से तो जितना करंट आपका बाहर आ रहा है उतना ही करंट आपका अंदर जा रहा है, तो टोटल करंट यहां पर भी I entering is equal to zero, तो B किसके बराबर हो गया, zero। अब बात आती है R greater than R1 lesser than R2 means R is nearly equal to capital R, तो हमारे पास क्या हो गया, केवल करंट बाहर आ रहा है, क्या हुआ, केवल करंट हमारा बाहर आ रहा है। अब करंट अगर हमारा केवल और केवल बाहर आ रहा है तो माइनस जीरो होने का मतलब ही नहीं है, तो क्या हो गया हमारे पास, समेशन ऑफ आई एंटरिंग किसके बराबर हो गया, नंबर ऑफ टर्न्स पर यूनिट लेंथ एन मान लेते हैं, एन क्या है आपका, नंबर ऑफ टर्न्स
पर यूनिट लेंथ। क्या हुआ हमारे पास, आई एंटरिंग इज इक्वल टू व्हाट, आई एंटरिंग इज इक्वल टू एन। अब इसकी टोटल लेंथ कितनी है, 2πr। बराबर ले ली मैंने r और r, और इंटू, और सिंगल टर्न में से करंट कितना जा रहा है, I। तो B किसके बराबर हो गया हमारे पास, B इज इक्वल टू किसके बराबर, म्यू नॉट अपॉन 2πr इंटू एन इंटू 2πr I। 2πr से 2πr कैंसिल हो गया, तो B आपका वापस किसके बराबर आ गया, जस्ट लाइक सोलेनोइड म्यू नॉट एन आई, जस्ट लाइक सोलेनोइड क्या आ गया हमारे पास, म्यू नॉट एन आई। ओके, नाउ नेक्स्ट वन मोर एप्लीकेशन ऑफ एम्पियर्स सर्किट ला। मान लेते हैं हमारे पास ये एक शीट है, इनफाइनाइट है, और इसके बाहर की तरफ करंट आ रहा है, और इसमें जो करंट है आई या डी आई वो आपका लैम्डा डी एक्स है, यानी करंट जो आपका यूनिट लेंथ में, करंट पर यूनिट लेंथ इज इक्वल टू लैम्डा। हम पूरे के अंदर से तो करंट डिफाइन नहीं कर सकते इसमें, क्योंकि ये इनफाइनाइट है, हम एक यूनिट लेंथ के पोर्शन में करंट डिफाइन कर सकते हैं। नाउ अब अगर बात करके चलें, तो इसकी वजह से इस पी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करना है। कैसे कैलकुलेट करो, एम्पियर सर्किट ला अप्लाई करके चलेंगे। कैसे, एक बार तो हम चेक करके देखें कि भाई ये करंट बाहर आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इस पॉइंट पर इधर होना चाहिए, ये करंट आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इधर होना चाहिए, यानी मैग्नेटिक फील्ड अपर पोर्शन में इस डायरेक्शन में होगा और लोअर पोर्शन में इस डायरेक्शन में होगा। मान लेता हूं ये डिस्टेंस मेरे पास किसके बराबर है, आर के बराबर है, तो हमारे पास हम एक लूप मान के चलते हैं, रेक्टेंगुलर लूप। ए बी सी डी कितनी लेंथ की, एल लेंथ की, ये डिस्टेंस भी आर है। अब बायसिमेट्री क्या होना चाहिए, बायसिमेट्री जितना मैग्नेटिक फील्ड पी पर होना चाहिए उतना ही मैग्नेटिक फील्ड पी क्यू पर होना चाहिए। नाउ अप्लाई करते हैं एम्पियर सर्किट ला। एम्पियर सर्किट ला क्या कहता है, एम्पियर सर्किट ला कहता है बी डॉट डी एल इज इक्वल टू म्यू नॉट आई। अब आई किसके बराबर, आई भी कैलकुलेट कर लेते हैं, बी डॉट डी एल किसके बराबर, तीन टुकड़े कर देते हैं हम इसके, कितने टुकड़े कर देते हैं, तीन टुकड़े कर देते हैं, कितना हो गया ए से लेकर के बी, बी डॉट डी एल प्लस बी से लेकर के सी, बी डॉट डी एल प्लस सी से लेकर के डी, बी डॉट डी एल प्लस
डी से लेकर के ए, बी डॉट डी एल इज इक्वल टू म्यू नॉट. इसके अंदर कितनी लेंथ है? एल लेंथ है. पर यूनिट लेंथ करंट कितना है? लेमडा है. तो कितना हो गया? लेमडा एल. नाउ व्हाट इज बी डॉट डी एल फॉर ए टू बी? ए से लेकर के बी. अब मैग्नेटिक फील्ड राइट हैंड थंब रूल से हमारे पास अलोंग ए बी ही है. तो ये हो गया हमारे पास बी डी एल कॉस जीरो प्लस बी टू सी डी डी एल कॉस 90. परपेंडिकुलर हो गया ये बी टू सी कॉस 90 प्लस सी टू डी बी डी एल. सी टू डी लेफ्ट टू राइट ही है, राइट टू लेफ्ट ही है. तो ये भी आपके पास कॉस जीरो प्लस डी टू ए बी डी एल. ये 90 डिग्री बन गया. कॉस 90 इज इक्वल टू म्यू नॉट लैम्डा एल, राइट. ये आ गया आपके पास बी इंटू एल प्लस जीरो प्लस ये. अगर यहां पर बी है तो यहां पर भी बी होना चाहिए क्योंकि हमने ये डिस्टेंस बराबर लिए है. ये भी आर लिया है, ये भी आर लिया है. तो बी इंटू एल प्लस जीरो प्लस बी इंटू एल प्लस जीरो इज इक्वल टू म्यू नॉट लैम्डा एल. तो हमारे पास टू बी एल इज इक्वल टू म्यू नॉट लैम्डा एल. एल से एल कैंसिल हो गया तो बी आ गया हमारे पास म्यू नॉट लैम्डा डिवाइडेड बाई टू. ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं. अगर हमें यही कैलकुलेट करना फाइनाइट के लिए तो फाइनाइट के लिए हमें बायोट सेवर्ट लॉ अप्लाई करना पड़ेगा. हल्का सा मैं आपको आइडिया दे देता हूं कि बायोट सेवर्ट लॉ किस तरह से अप्लाई होगा. बायोट सेवर्ट लॉ अप्लाई होगा, मान लो मुझे पी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करना है फुट ऑफ द परपेंडिकुलर. आर डिस्टेंस पर है ये, मैंने क्या मान लिया? डी एक्स मान लिया, ए मान लिया. तो ये आपके पास सर्कल होगा, इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करेंगे. उसकी डायरेक्शन इस डायरेक्शन में होगी. सिमिलरली इतना ही दूर इधर मान करके चलेंगे और उसकी डायरेक्शन इसमें होगी. इसके भी दो कंपोनेंट करेंगे, एक इस डायरेक्शन में एक इस डायरेक्शन में. इसके भी दो कंपोनेंट करेंगे, एक इस डायरेक्शन में एक इस डायरेक्शन में. ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे और इनको हम इंटीग्रेट कर देंगे फॉर गिवन लिमिट्स. थैंक यू. एम्पियर सर्किट लॉ इज कंप्लीटेड.